अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर सईद शेख, फ़िज़ियोथेरेपिस्ट। इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का मेरा जो टॉपिक है वो है वेंटिलेटर। वेंटिलेटर में कौन कौन से मोड्स होते हैं आज मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि वेंटिलेटर किस पेशेंट पर लगाया जाता है। वेंटिलेटर उन पेशेंट्स पर लगाया जाता है जो पेशेंट्स अपनी सांस सही तरह से नहीं ले पाते हैं, तो फिर उनको हम इंटेंसिव केयर यूनिट में शिफ्ट कर देते हैं। अब वेंटिलेटर पर शिफ्ट करने से पहले हमें असेस करते हैं कि पेशेंट कितनी अपनी सांस ले पा रहा है और कितनी हम वेंटिलेटर के थ्रू दे सकते हैं। किसी को हम शिफ्ट करते हैं CMV मोड पर, कंटिन्यूस मैंडेटरी वेंटिलेटर पर, किसी को SIMV सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंटरी वेंटिलेटर, किसी को असिस्ट कंट्रोल पर। और फिर जब ये वेंटिलेटर से इनकी जान छूटना स्टार्ट होती है तो उनको हम स्पॉन्टेनियस मोड पर लेते हैं और फिर वेंट हटाकर एक्सट्यूबेट करके बाईपैप, CPAP, ये सब डिपेंड करता है पेशेंट कंडीशन के ऊपर। हमारे एक डॉक्टर साहब जो कि ICU में सिखा रहे हैं, आप उनसे सीखें वेंटिलेटर के मोड्स के हवाले से, और फिर मुझे बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी आपको ICU सीरीज़ की। ठीक है। हाँ, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वेंटिलेटर एक मशीन है जो मैकेनिकली वेंटिलेट पेशेंट को करती है। जब भी किसी पेशेंट की अपनी ब्रीदिंग स्टॉप हो जाती है तो हम क्या करते हैं कि वेंटिलेटर पे उसको मसनूई सांस देते हैं। जब भी किन कंडीशन में देते हैं, जो भी पेशेंट ऐसा होता है जिसका रेस्पिरेटरी फेलियर हो जाता है, जिस तरह हम कार्डिक ICU के अंदर खड़े हैं उसमें पेशेंट को हार्ट फेलियर हो जाता है, और इसके अलावा जो है हार्ट अटैक हो जाता है, उसमें पेशेंट कोलैप्स कर जाता है, तो हम उसको मैकेनिकल वेंटिलेशन पे रखते हैं। जब मैकेनिकल वेंटिलेशन पे रखते हैं तो ये एक वेंटिलेटर है जो उसको मैकेनिकल वेंटिलेशन देता है। इसमें क्या क्या पार्ट्स होते हैं, सबसे पहले ये कनेक्टिंग ट्यूब्स होती है, सर्किट इसको कहते हैं, C सर्किट, इस तरह कनेक्ट होता है। ठीक है। अच्छा, इसके साथ ये फ्लो सेंसर होता है जो सेंस करता है कि पेशेंट को ब्रीदिंग जा रही है या नहीं जा रही। अगर ये नहीं लगाएंगे तो वेंटिलेटर काम नहीं करेगा। इसके 2 पोर्ट होते हैं, वाइट और ब्लू, ये इधर लगाते हैं। अच्छा, इसके ऊपर एक और होता है, एक और कनेक्टर होता है। जब भी पेशेंट को चेस्ट ख़राब होता है, नेबुलाइज करते हैं, ठीक है, तो ETT ट्यूब पेशेंट को लगी होती है, तो हम इस कनेक्शन के थ्रू, हम इसमें ऑप्शन होता है, उससे जो है हम ETT ट्यूब के ज़रिए जो है ना नेबुलाइज करते हैं। तो ये कनेक्शन होता है। अच्छा, किस वजह से जो है ना, हमें कैसे पता चलेगा कि पेशेंट को क्या चीज़ की ज़रूरत है, कि हम पेशेंट को जो है फुल्ली वेंटिलेटर पे रखें या अपने एफर्ट्स भी उसके आ रहे हैं तो कौन से मोड पे रखें, ये हमारे लिए देखना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले जो है हमारे पास पेशेंट जब भी क्रश होता है तो हम कंट्रोल मोड वेंटिलेशन पे रखते हैं, CME मोड इसको कहते हैं। इसमें पेशेंट को कंप्लीट पैरालाइज भी कर देते हैं और सेडेट भी कर देते हैं। तमाम एफर्ट्स जो होते हैं पेशेंट के वो स्टॉप हो जाते हैं इसमें। और उसमें जैसे जैसे उसकी ABG इम्प्रूव होती जाती है तो उसके बाद जो है डॉक्टर हमें कमांड करता है कि अब इसकी चीज़ें नॉर्मल होना शुरू हो जाती है, तो इसको अपनी एफर्ट्स भी लेने दो। तो हम तब जो है इसका मोड जो है चेंज करते हैं, जिसको हम SIMV कहते हैं। ठीक है। SIMV में क्या होता है कि पेशेंट अपनी ब्रीदिंग ले रहा होता है, जब वो ब्रीदिंग लेते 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 थक जाता है तो फिर वेंटिलेटर उसको सपोर्ट करता है। उसके बाद दूसरा एक और मोड यूज़ किया जाता है, स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस में क्या होता है कि वेंटिलेटर सिर्फ ऑक्सीजन देगा, इसके अलावा वेंटिलेटर कुछ भी नहीं देगा, जस्ट फ्लोमीटर के तौर पे काम करेगा। पेशेंट की अगर अपनी ब्रीदिंग स्टॉप हो गई तो वेंटिलेटर सपोर्ट उसमें नहीं करेगा, जस्ट ऑक्सीजन पे। तो जब पेशेंट को हम वेंट ऑफ करते हैं, जब भी पेशेंट को हम देखते हैं कि ABG नॉर्मल होना शुरू हो गई हैं, तो हम जो है ट्रायल के तौर पे इसको स्पॉन्टेनियस मोड पे रखते हैं। उसके बाद जो है ना डिसाइड करते हैं कि उसको वेंट ऑफ करें, ETT ट्यूब निकालें या ना निकालें। ये इस मैकेनिकल वेंटिलेशन का काम है जो हम यूज़ करते हैं, ये देख सकते हैं। अच्छा, इसमें आप लोगों का कोई सवाल जो समझ में ना आया हो? इसके अलावा और जी जी, इसके अलावा और कोई मोड्स है इसमें? बहुत सारे मोड्स हैं। अब जैसे मेडिसिन के बहुत सारे पेशेंट होते हैं, निमोनिया के होते हैं, उसमें क्या होता है कि लंग्स के अंदर पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उस पर जो है हमने प्रेशर मोड कंटिन्यूस वॉल्यूम जो है ये देना होता है कि हम इसको प्रेशर भी हो और लंग्स जो है ना फुली इन्फ्लेटेड भी हो, और समटाइम ऐसा प्रेशर भी ना हो कि इतना प्रेशर दो कि लंग्स ही फाड़ दे। वो आपके हाथ में होता है। इधर सबटाइटल वॉल्यूम हम इसमें सेट करेंगे, उसके बारे
जी, टाइडल वॉल्यूम हम कैसे निकालेंगे? रेस्पिरेटरी रेट मल्टीप्लाई बाय बॉडी वेट। जब ये मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा टाइडल वॉल्यूम निकल आएगा कि पेशेंट का वेट कितना है। उस हिसाब से हम उसका हार्ट रेट वगैरह काउंट करेंगे और उसी प्रेशर से जो है वो लंग्स के अंदर ये जो है ऑक्सीजन सप्लाई होती है इसमें से। और भी इसके पीप होती है, ऑक्सीजन होती है, और मोड्स में जैसे हमारे पास CME पे रखते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत बड़ा रोल है इसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड में रेस्पिरेटरी फेलियर अगर पेशेंट को चल रहा है, बहुत ज़्यादा उसका कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ा हुआ है, तो हम उसको वॉश आउट करने के लिए भी ये चीज़ यूज़ करते हैं। और इसके अलावा जैसे हार्ट फेलियर में पेशेंट है, ब्रीदिंग उसकी काफ़ी फास्ट चल रही है, तो हम उसको मैकेनिकल वेंटिलेशन पे रख के जैसे ही उसका आउटपुट बढ़ता जाएगा, यूरिन आउटपुट उसका फेलियर से बाहर आता रहेगा, तो इसको मैकेनिकली हम मोड्स चेंज करते करते उसको जो है वेंट ऑफ कर देते हैं पेशेंट को। ये इसका हमारा बेसिक पर्पज़ होता है और ये लाइफ सेविंग मशीन है, ज़िंदगी बचाती है। अगर किसी पेशेंट की भी ब्रीदिंग ख़राब है और उसको जो है इस मैकेनिकल वेंटिलेशन पे लिया जाता है। और हम एज ए स्टाफ नर्स फ्यूचर में हमारा काम ये कि सक्शनिंग और इसको ऑपरेट करना। इसमें बहुत सारे अलार्म होते हैं कि पेशेंट की ट्यूब में बहुत सारी सिक्रीशंस आ रही होती हैं, जो हम अक्सर उसको क्या करते हैं, जस्ट जैसे अलार्म कर रही है साइलेंट कर दिया, ठीक है। पेशेंट की ट्यूब ब्लॉक पड़ी हुई है, हमें नहीं पता कि अलार्म क्या दे रहा है, हम क्या करते हैं, साइलेंट कर देते हैं। ये हमारी बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। ये हमें देखना होता है कि अलार्म तो आ रहा है, वजह क्या है, ठीक है, उसको हमने देखना होता है और उस चीज़ को सही करना होता है। बेसिकली ICU का पर्पज़ ये है कि इंटेंसिव केयर यूनिट, जो भी इंतहाई निगहदाश्त मीन्स पेशेंट नियर टू डेथ पड़ा हुआ है, ठीक है। अब आपके हाथ में एज ए नर्स आप उसको अच्छी केयर दोगे तो वो जल्दी रिकवर होगा, अच्छी केयर नहीं दोगे तो वो जल्दी रिकवर नहीं होगा। ये गवर्नमेंट सिस्टम है। गवर्नमेंट सिस्टम में जो है इस तरह जो है काफ़ी सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंडेंट होती हैं कि आप कितनी केयर दे रहे हो पेशेंट को। इसके अलावा कोई सवाल है किसी का? थैंक यू सर। थैंक यू। अच्छा, दूसरा ये सक्शन मशीन है। अगर वेंटिलेटर के साथ ये सक्शन मशीन की बहुत ज़रूरी है। सिक्रीशंस आ रही हैं ट्यूब में, IT ट्यूब में, तो हम इस सक्शन मशीन के थ्रू जो है वो सिक्रीशन निकालेंगे, साफ़ करेंगे, फिर इसको कनेक्ट करेंगे। जब वेंट उसको लगा हुआ है उस टाइम हम सक्शन कैसे करेंगे? ट्यूब डिस्कनेक्ट करके ये डिस्कनेक्ट करेंगे, डिस्कनेक्ट करेंगे। जाहिर बात है। अगर कोई पेशेंट बहुत ज़्यादा सीरियस है जिसको हम डिस्कनेक्ट नहीं कर सकते हैं, उस टाइम फिर कैसे करेंगे? डिस्कनेक्ट थोड़ी देर के लिए, कुछ सेकंड के लिए कर दो, फ़ौरन सिक्रीशन जो है ना सक्शन कर लो, फ़ौरन कनेक्ट कर दो। और उसके बाद जो है ना इस पर 100% ये लिखा आता है, O2 ये लिखा हुआ है, एरो ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। ये ऐसे करोगे ना, O2 जो है ऑक्सीजन जो है 100% उसको तेज मिलना शुरू हो जाएगी, फ़ौरन उसको रिकवरी आ जाएगी। सर जैसे अगर ट्रैक का पेशेंट है उसको अगर ट्रैकोस्टमी हुई है तो डेट स्पॉट जिस टाइम ये वेंट उसके साथ कनेक्ट है उस टाइम ही उसी के साथ हम सर देखो ट्रैक बिल्कुल कर सकते हैं। ट्रैक की केयर अलग से है। यस सर। अभी हम कार्डिक ICU के लिहाज से खड़े, तो कार्डिक ICU के लिहाज से मैं बता रहा हूँ, ट्रैक की टोटली केयर ही अलग है। ट्रैकोस्टमी में थोड़ी सी माइनर मिस्टेक भी जो है ना पेशेंट की जान ले सकती है, ठीक है। उसके बाद कोई और चीज़ है ही कट टेढ़ा होता है। तो ये मोड्स हैं, मोड्स हमने देखना होता है। उसकी ABGs डिपेंड, वेंटिलेटर टोटली करता है ABGs पे कि ABGs में आपका क्या आ रहा है, रेस्पिरेटरी फेलियर आ रहा है या दूसरा कुछ और एसिडोसिस आ रहा है या दूसरा कोई और इसमें जो है अल्कलोसिस टाइप कुछ आ रहा है, तो ये चीज़ें हमारे लिए मॉनिटरिंग करती है। ये कार्डिक ICU है सिविल हॉस्पिटल का, इसमें 2 वेंटिलेटर अवेलेबल है। कोई भी पेशेंट ऐसा क्रश होता है तो यहाँ पे ये फैसिलिटीज़ अवेलेबल है और यहाँ पे बहुत अच्छा इलाज है और डॉक्टर्स बहुत अच्छे हैं। तो आवाम से गुजारिश यही है कि अगर कोई किसी को कार्डिक की तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा सीरियस है, तो वो सिविल हॉस्पिटल में बिल्कुल फ्री इलाज वेंटिलेटर के तौर पे करा सकता है। थैंक यू। दोस्तों, जैसा कि आपने सुना, डॉक्टर साहब ने काफ़ी अच्छे तरीके से बताया कि डिफरेंट मोड्स में हम पेशेंट को कैसे शिफ्ट करते हैं और वेंट की सेटिंग कैसे करते हैं और किस तरीके से हमें ये करना चाहिए कि पेशेंट के हिसाब से वेंट शिफ्ट करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। उम्मीद है मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।